हेलो गाइस, हाउ यू ऑल डूइंग? आई होप दैट यू ऑल आर डूइंग वेल। योर फ्रेंड आईडी है। आज आप लोग खेलने वाला है फार क्राई 4। मैंने ऑलरेडी 2 मिशन जो ऑलरेडी पार कर चुका हूँ। ये चौथा वीडियो है जिसमें आज जो है थर्ड मिशन को पार करने का कोशिश करूंगा। ओके, जस्ट खेलना स्टार्ट किया। सेटिंग्स अभी भी बहुत कुछ सीखना है, बहुत कुछ गेम प्ले अभी भी सीखना बाकी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट फर्दर ado। तो हम लोग जो है ऑफलाइन कंटिन्यू करेंगे। आप लोग को स्क्रीन के ऊपर एफपीएस दिख ही रहा होगा। एफपीएस जो है बहुत अच्छा दे रहा है, 300 एफपीएस है। लैग बिल्कुल भी नहीं होने वाला। चलिए, वेल लास्ट वाले एपिसोड में हम लोगों ने वुल्फस्टेन को मारा था, वुल्फस्टेन को तबाह किया था। तो इस वाले एपिसोड में क्या करना देखिए। एस मैप में जो एस दिखा रहा है उससे ओके देन लेट्स गो। मैं जो गेम है उसका साउंड थोड़ा कम रखा हूँ ताकि मेरा जो आवाज़ है वो क्लियर आप लोग को आ जाए। इसका भी एक रीज़न है मैं क्यों ऐसा कर रहा हूँ, क्योंकि गेम का अगर ज़्यादा आवाज़ रखूँगा तो मेरा आवाज़ में क्लियर ना आएगा। भागो! अरे मेरे पीछे पड़ गया। अरे यार मार दिया क्या? जंगली सुअर से मर गया यार मैं। कैसे हो सकता है? मैंने कहा ना, मैं भी सीख रहा हूँ। साउंड थोड़ा बढ़ा देता हूँ उतना, क्योंकि गेम थोड़ा साउंड आना चाहिए। सॉरी गाइस अगर मेरा आवाज़ आप लोग को अगर सही से सुनाई ना दे, मुझे बताना कमेंट्स पे। भाग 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 भाग, भागो भागो। पीछे तो नहीं आ रहा है मेरे। भागो भागो। एक मारा मैं इसको, थोड़े में नहीं सकता। भागे आ रहा है, भी आ रहा है। भागो। अरे क्या अरे हाँ यार, अरे क्या, अरे अरे बासी है। अरे मैं ऐसे टाइम पास करो भाई। द वे पहले थोड़ा एरो है। पहले थोड़ा टाइम पास कर लेता हूँ। अरे भाई ये तो शेर आ गया। भागो यार, भागो यार, सब भागो। अरे यार इन लोग से भी पंगा लेना। बाघ बाघ। बाय द वे कोई अगर अंग्रेजी मेरा वीडियो देख रहा हो तो बाघ का मतलब होता है शेर। मुझे पता है कोई अंग्रेजी देख नहीं रहा होगा। इसका गेम प्ले भी कौन देखेगा, बहुत ही पुराना गेम है। नीचे जाओ। ओके, मुझे कहाँ जाना है? मुझे एस की तरफ जाना है। मैं इसके पे आ गया। थोड़ा सा लैग है। अरे यार फेवरेट तो बहुत ही गिरी है, 50 के आसपास हो गया। बैकग्राउंड में लगता है मेरे बहुत सारे डाउनलोड लगे हैं शायद। वैसे बाय द वे बहुत ही जल्द मेरा विचर 3 डाउनलोड हो जाएगा। मैं विचर 3 परचेस किया, विचर 3 खेलेंगे तो बहुत जल्द उसका अच्छा रिव्यू दे रहे हैं। बेस्ट गेम ऑफ द ईयर सब बोल रहे हैं, तो खेलेंगे। आप लोग भी आना, ज्वाइन करना, बताना मुझे आप लोगों को कैसा लगा गेम। ओल्ड की इसके क्या होगा पिक। अरे मैंने फूल ले लिया, पर्पल लीफ। वाह, पर्पल कलर का लीफ ले लिया।
My husband loves to sew. मैं He क्या used to करूँ? make clothes for the whole family. Now, इसके पास Okay, so here begins the third mission. Give him some morphine and turn off that अरे बंदा fucking मरने वाला radio. है। What happened to अरे him? तो वही सवाल है He fell. सवाल। Pagan floods the airways and we have to endure his bullshit. Okay. Enough is enough. Yes. I told him to climb up the old bell tower, take over the transmitters, hijack the broadcast locally. Okay. Except मुझे टावर फिर से जाना पड़ेगा लगता है। I can do it. Way to step up, brother. There's nobody guarding it, but it's a tricky climb. Promise me you won't fall. ना ना भाई, गिरूंगा तो मर जाऊंगा, obvious सी बात। I won't. मुझे अपना जान ज़्यादा कीमती लगता है यार। नहीं मरूंगा, टेंशन मत ले। अरे जब बंदा है तो आ जाए, जब है तब there is no problem। जाना का है मुझे अब। मेरा आवाज़ अगर थोड़ा आस्ते आ रहा होगा तो आप लोग थोड़ा बोलना, मैं थोड़ा बंदर को कुछ नहीं होता है क्या? अरे ये बंदर लोग को पूछ रहा है, The golden path leaders. मतलब बंदर लोग की पूजा कर रहा है। Pulling off of the direction and going. कितना मज़ा आता है बंदर लोग को मार पाए, बंदर लोग को छेड़ने में बहुत मज़ा आता है। अच्छा मुझे उस जो मैप में वो दिखा रहा है उससे चढ़ना है, बहुत दूर है। इससे पहले इससे क्या होगा? राइफल भी उठाऊंगा तो मुझे क्या मिलेगा? रास्ता ब्लॉक कर रहा है। अरे गाड़ी मिल गया, चलो गाड़ी उठाओ। अरे यहीं पे तो जाना है। Golden path leads to the outpost. अरे यहीं पे तो People जाना are है। finally free to leave Valley again. ओके जिप लाइन, ओह नाइस, सही है यार, ग्राफिक्स देखो, जबरदस्त ग्राफिक्स, वाओ। क्या मुझे कुछ चाहिए क्या? बाई एंड कस्टमाइज। मुझे वेपन्स कुछ खरीदो, बंदूक ना, बंदूक तो अभी तक आई कैन बाई दिस वन। हाँ ठीक है, छोड़ो बाद में लेंगे, पहले और थोड़ा खेल लेंगे, बाद में शायद अच्छा बंदूक मिले। I guess that's always next time. Have an incredible day. एक बात बताओ, पहाड़ों में कैसा वैसा अपनी गाड़ी खुला रखते हैं क्या? जो आए फ्री टू यूज, खोल दिया और यूज करो। क्या गाड़ी चला रहा होगा, क्या तो मस्त गाड़ी चला रहा है। यहाँ पे कोई बंदा मरा पड़ा है, उसके बाद हुआ यहाँ पे he is dead, that means here something happened। ग्रैपल ही होगा, मैं गलती से ग्रेनेड मारा उसको। अब मुझे जाना है ऊपर, ऊपर नहीं जाना। अच्छा मुझे ग्रैपल मिला ना, मुझे शायद ग्रैपल से स्मोक बचाना। ओके यस, आई एम जीनियस। चलो सही, सीख गया मैं, सीख गया। अरे यार कुछ दिखा मुझे, फूल पिस्तौल चाहिए क्या? बस
अरे अच्छा ओके अंडरस्टूड। मतलब मुझे डिस्ट्रॉय द बी हाइव। ओके मुझे बी हाइव को तबाह करना। क्राउच हो जाता है। अरे यार मेरे पास तो यही नहीं है। सब तो मैं जंगली श्योर को मार के मैं तबाह करूँ। यस यही करना था क्या? हो गया मेरे मिशन पास। वो बंदा कहाँ गया? मुझे हाईजैक करना है इस बेल टावर को। ओके ठीक है मतलब मुझे मैप अनलॉक करना है। शॉर्ट में मुझे मैप अनलॉक करना है। अरे सही मेरे सर के ऊपर भी लात मारा। ये मैंने हाईजैक कर लिया सिग्नल को। अब इलाका मेरा हो गया। यस अब देखो मैं रात को रेडियो सबको तंग करूँगा। रेडियो में गाने बजाने। ये क्या हो रहा है? अच्छा ओके मतलब मैप अनलॉक कर रहा है। मैं बोल रहा था मैप अनलॉक करना भाई। इधर क्या हो रहा है? बहुत बड़ा मैप है। ओके तब हम लोगों ने ये वाला मैप जो अनलॉक कर दिया है। बानपू ये वाला मैप हम लोगों ने अनलॉक किया। ओके चलो हम लोगों ने तो तीसरा मिशन भी कंप्लीट कर दिया। सो हो गया बस आज के लिए तीसरा मिशन। एक एक करके खेलेंगे। सो दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो गाइस। अभी हम लोग अगला मिशन जब खेलेंगे आप लोगों को जरूर बुलाऊंगा। तो तब तक के लिए सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन गुड बाय सी यू एंड टेक केयर।